डॉक्टर साहब, मेरा भाई कल से बीमार है, कुछ खाया पिया भी नहीं है। देखो उसे क्या हो गया है। हाँ चल चल चलो। लगता है डॉक्टर साहब इसे बुखार आ रहा है। तू ही पहले डॉक्टर बन ले, मैं तो जा रहा हूँ। नहीं नहीं नहीं, देख लो देख लो देख लो। लगता है डॉक्टर साहब इसे जुकाम और खांसी भी है, अच्छे से दवा देना। तू ही डॉक्टर बन ले, मैं जा रहा हूँ। नहीं नहीं नहीं, देख लो तू देख बन ले। लो, भाई को देख लो, नहीं, तू बीमार है अपने यार। मन की कर ले। नहीं नहीं नहीं। अब बोल मत जाना। ठीक है। ये 2 गिलास है, इनमें दवा लेनी है। अच्छा ये पानी है, दवा के साथ मिला के पीना है। ठीक है डॉक्टर साहब। ये चखना है, दवा कड़वी लगे तो ले लेना है। और ये है दवा। डॉक्टर साहब, एक खुराक मेरे लिए भी बना देना।